दोस्तों, रमज़ान का बाबरकत महीना हमारे बहुत करीब है और इस वीडियो में मैं आपको चंद वज़ाइफ बताना चाहता हूं जो आप इस महीने के आने पर लाजमी तौर पर करिएगा और दूसरों को भी बताइएगा। माह रमज़ान की पहली शब बाद नमाज इशा एक मरतबा सूरह फातिहा पढ़ना बहुत अफसल है और माह रमज़ान की पहली शब बाद नमाज तहज्जुद आसमान की तरफ मुँह करके 12 मरतबा ये दुआ पढ़ना बहुत अफसल है। इसके पढ़ने वाले को बेशुमार नेमतें अल्लाह ताला की तरफ से